तो दोस्तों, हमारे पास ये है वाटर हीटर। तो आइए आज इसको हम देख कर तोड़ कर देखते हैं कि इसके अंदर क्या है और कैसे बना है। तो चलिए, जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसके अंदर ये बजाज का है और ये 15 लीटर कैपेसिटी का है और 2 kVh इसका लोड था। चलिए इसको तोड़ के देखते हैं। फाइबर के बॉडी के अंदर इसमें फोम भरा होता है। ये फोम टेम्परेचर प्रूफ रहता है। इसको ज़्यादा देर तक गर्म रखता है, गर्म पानी को। ये सावधानीपूर्वक तोड़ेंगे ताकि वो जो मेटल की टंकी आप देख रहे हैं उसको हमें न तोड़ते, उसको डैमेज नहीं करना है। ये स्टील का इसमें कोटिंग हुआ है। जितना भी इसका बॉडी है, इसके अंदर इसको हैंडल जो बना है वो स्टेनलेस स्टील का है और बाकी सब कॉपर का है। बहुत ही मजबूत बॉडी है इसका। पूर्वक इसको उठा के और पीछे का बॉडी तोड़ा जाएगा लाइक दिस। जैसे कि आपको देख रहे हैं, टंकी अब पूरी तरह आपको दिख रहा होगा। ऊपर के हिस्से को तोड़कर अलग करने के लिए आपको यहाँ पर थोड़ी सी मशक्कत करनी पड़ेगी। नट टूट दिया है, इसको आप तोड़ नहीं सकते हैं, इसको आपको खोलना ही पड़ेगा। मेन सपोर्ट इसका यहीं से होता है, बाकी के हिस्सा हो चुका है। बस अब पावर सप्लाई कट कर देंगे। पावर सप्लाई करने के लिए हमको एक ब्लेड की आवश्यकता हो। बहुत ही अच्छे से, बहुत ही मोटा तार होता है। यहाँ पर जो ऊपर की तरफ तो देख रहे हैं कि इनपुट है वाटर का और एक आउटपुट है। ये सारा अलग हो चुका है। ये आपको टंकी दिख रहा है, ये इसका कंट्रोलर है। कंट्रोलर को आप अप और डाउन कर सकते हैं। इसमें 13, 34 और 35 और 74 ऐसे ही टेम्परेचर रहता है। इसको लोग हाई पर ही रखते हैं।